तो दोस्तों हम लोग होटल में अभी खाना खा रहे हैं। देखिए ड्राइवर खा रहे हैं, बोल रहे हैं कि कैमरा में मेरे को नहीं लाना है, इसलिए मैं खाना ही दिखा रही हूँ। ये रहा मेरा खाना और देखिए इनका चिकन है और हम लोगों के लिए मछली ऑर्डर किए हैं दोस्तों, अभी आया नहीं है। और ये रहा मेरा खाना, कितना प्यारा प्लेट है, बहुत अच्छा लग रहा है देख के। और नंदनी भी अभी खा रही है, देखिए इनको भी मिला है खाने को, देखिए। और ये रहा नंदनी का मछली, इतना मस्त गर्मी गर्म मिल चुका है। और ये रहा मेरा, तो चलिए हम लोग खा लेते हैं दोस्तों मज़ा से।